एक चरवाहा भेड़ चराते चराते जंगल की तरफ निकल जाता है। चलते चलते वह थक जाता है और बैठ जाता है। उसे बहुत भूख लगने लगती है। तभी उसे एक जामुन का पेड़ दिखाई देता है। वह पेड़ पर चढ़कर जामुन तोड़ने लगता है। तभी उसका पैर फिसल जाता है और वह नीचे गिर जाता है। गिरते ही उसके सिर में चोट लग जाती है और वह बेहोश हो जाता है। तभी पास से एक बंदर यह देख लेता है और दौड़कर आता है। बंदर उसके चेहरे पर पानी के छींटे मारता है और उसकी नाक को हल्के से दबाकर उसे होश में लाने की कोशिश करता है। चरवाहा होश में आ जाता है। फिर लाइक, सब्सक्राइब